एक्सपो न्यूज इंटरनेशनल पूरी दुनिया के टॉप ट्रेड फेयर्स कवर करके उनमें मौजूद छोटे कारोबार के आइडियाज आपको दिखाता है। तो दोस्तों, एक्सपो न्यूज को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले हर ट्रेड फेयर में मौजूद जदीद स्मॉल बिजनेस आइडियाज और टेक्नोलॉजी आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का स्मॉल बिजनेस आइडिया। Good evening. Welcome to Expo News with latest news. Let's watch today's news report. Good evening, viewers. This is Sarah and you're watching Expo News. I'm from Belgium and IPEX is perfect. Hi, I'm from China. The exhibition is very good. I like Pakistan. Pakistan is very good. This exhibition is good. IPEX excellent. Today, top national and international brands are exhibiting here. So let's talk to them. हम लोग पोल्ट्री इक्विपमेंट को डील कर रहे हैं, फीड मिल मशीनरी को डील कर रहे हैं, फीड एडिटिव्स, मेडिसिन, सारा कुछ हम डील कर रहे हैं मोस्टली। और उसके अलावा लेटेस्ट हमारी प्रोडक्ट साइलोज लॉन्च हुई है और हम पिछले 10 सालों से मोस्टली सारा पोल्ट्री का ही इक्विपमेंट डील कर रहे हैं। लेटेस्ट एडिशन सिर्फ हमारी फीड मिल्स और साइलोज के हवाले से हुई है। तो वन ऑफ द बिगेस्ट कंपनीज इन पाकिस्तान फ्रॉम कराची टू पेशावर, तकरीबन हर जगह हमने अपना डिस्ट्रीब्यूशन की हुई है, जब सामान जा रहा है वहाँ पे। और किसी भी टाइम किसी भी किस्म की सर्विस चाहिए होती है तो हम कोशिश करते हैं विदिन 24 आवर्स उसको प्रोवाइड की जाए, सामान जो प्रोडक्ट है वो प्रोवाइड की जाए। और कम्प्लीटली 100% इम्पोर्टेड सामान होता है हमारे पास, किसी किस्म का उसके अंदर लोकल मटेरियल हम यूज़ नहीं करते और बेस्ट क्वालिटी की जो चीज़ होती है वो हम प्रोवाइड करते हैं कस्टमर्स को। और हमारा कस्टमर्स का यही कहना कि अगर अच्छी चीज़ चाहिए और फ़ौरन मिल जाए सामान तो आपको एक ही जगह से मिलती है, विजन इंटेलेक्ट से। info@visionintellect.com ईमेल एड्रेस है, visionintellect.com हमारी वेबसाइट है। किसी ने भी कांटेक्ट करना है वेबसाइट के ऊपर से कांटेक्ट कर सकते हैं। Oh, do you love me? No. Oh my God. Welcome to Dubai. This is new from Ukraine. Thank you for the Expo News. I am Lara. This is Aksa. It's such a big pleasure. A top international brand. My name is Elizabeth from Russia. World Trade Center. Engineering field. You are watching Expo News. From Ukraine. I'm very happy. Thank you so much. This is you are Dubai. watching Expo News. This is on Australia, France, Germany, Tokyo. So let's start. This is next one. Let's show the expedition. For any type of presentation. Jive, Pakistan Zindabad. One of the top brands. My name is Katrina Huroni. Welcome to Expo News.